के एम्पलीफायर में दो दो ट्रांसफार्मर का यूज करा जाता है। आप देख सकते हैं पावर ट्रांसफार्मर एंड आउटपुट ऑडियो आउटपुट ट्रांसफार्मर, और दोनों जब ऑन रहते हैं तो काफी ज़्यादा हेवी अमाउंट में ये मैग्नेटिक फील्ड जनरेट करते हैं, जो कि हमारे फ़ोन के लिए काफ़ी हार्मफुल होता है और फ़ोन के ये डेटा को पूरी तरीके से लॉस और करप्ट कर सकता है। इसलिए फ़ोन को यहाँ पे मत रखना प्ले करते टाइम। तो आजकल आप